हेलो दोस्तों, वेलकम टू द चैनल आयुर गीक। आइए बात करते हैं कुछ और पॉसिबल टेक्नोलॉजीज़ के बारे में जिसको हम भ्रामरी प्राणायाम के साथ कंबाइन कर सकते हैं। इमेजिन करें एक ऐसी वॉइस बेस्ड टेक्नोलॉजी जो आपकी हमिंग साउंड जो कि आप भ्रामरी करते हुए प्रोड्यूस करते हैं उसको एनालाइज करे, देन आपके हार्ट के पैटर्न्स बनाए और देन आपको सजेस्ट करे आपके हेल्थ के बारे में, चाहे वो आपका स्ट्रेस लेवल हो, चाहे आपके वो हार्ट हेल्थ हो। यू नीड नॉट टू इमेजिन ऑनली, क्योंकि ये रियल में हो रहा है। ये काम कर रही है कंपनी है टेक आर्टियो केयर प्राइवेट लिमिटेड, जो कि एक R&D कंपनी है जो इस आइडिया पे काम कर रही है और अपने कुछ प्रोडक्ट्स भी ला रही है। इस कंपनी के बारे में और उनके प्रोडक्ट्स के बारे में जानने के लिए स्टे ट्यून्ड विद आयुर गीक।